गुरुदेव, माँ बाबा का प्रणाम करती हूँ। आपको देखे मैं भावुक हो जाती हूँ। खुश रही। एक तो लेपन किया करो, लेपन जरूर करो। लेपन 8 महीना किया गुरुदेव। सूजन क्यों इतना करे हुए हो तुम शरीर में? आंखें बंद कर। सूजन बहुत है, मेरे पेट में आंखें कष्ट बंद कर, है। हम देखें। आंखें बंद कर, हम देखें। सूजन बहुत है, देखो सूजन कितनी, पूरी सूजन है, बहुत सूजन है। कपाल खोल दिया जाए, ये वाला शरीर बाहर निकाला जाए जो सूजन से भरा हुआ है। ये शरीर निकाला जाए बाहर, जो लेपन रखती है वो लेपन तुरंत हटा देती 10 मिनट में। बाहर निकाला जाए इसको, शिव शिव काम खिला दीजिए, निकाल। इसके बच्चे अवसर और स्मृतियाँ, इसकी इच्छा विचार से प्राण बाहर खींच ली जाए, ये भी शिव काम खिला दीजिए। बैलेंस। बाकी जो पीछे शरीर सब निकाले जाए, सब नरक में भेज दीजिए। बैलेंस। लटका दिया नरक में उल्टे। बैलेंस। पांच बार बोलिए ओम नमः शिवाय। इन संकल्प उल्टे कराए शरीर ने, सारे संकल्प सीधे कर दिए जाए। ओम शिव, सारे संकल्प सीधे कर दिए जाए। बैलेंस। जो उल्टे संकल्प कराए इनके शरीर में पीछे के, और जो परिवार के संकल्प कराए उल्टे भी सोच। अब 5 बार बोलो ओम नमः शिवाय। अब 5 बार बोलो ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। बंधन खींचो 5 बार। आपको होश नहीं रहता है, आप लेपन करती हो तुरंत हटा देती हो, ये होता है आपके साथ। अभी हमने सब हटाया इस तरह के शरीर, इसीलिए इतनी सूजन, देखते ही दिख रहा था कि बहुत सूजन मस्तिष्क में है। हाँ, और क्या होता था कि आप दूसरों के संकल्प लेती थी, फिर ये नहीं बोलती थी आखिरी में कि बाबा हमने जो संकल्प लिया परिवार के सदस्यों का, वो जो रोग हम में आ गए उसकी, अभी बोल दो, बोलो कि बाबा हमने परिवार के अपने सदस्यों के जो संकल्प किए हैं उनके जो रोग दोष हम में आ गए हैं, दोष हम में आ गए हैं। कैसे बोलूँ मैं अपने परिवार के जो संकल्प ली हूँ बाबा, रोग दोष जो मुझमें आ गए हैं वो नष्ट कर दिया उसकी स्मृतियाँ नष्ट कर दी। ओम संकल्प पूरा किया जाए। शिव, ये संकल्प पूरा कर दिया, सब गंदगी नष्ट करके सब भर गए इनके अंदर। सब गंदगी बाहर निकाल दीजिए एक साथ। शिव 5 बार बोलो नमः शिवाय। जो पीट रहे नरक में उनसे उच्चाटन कर दीजिए। बैलेंस। आँख खोलो। आप ठीक। गुरुदेव, पेट में उतना ही कष्ट है और ये पैर में कैसा गुदगुदी जा रहे हैं, ऐसा होता आप है। चलो जरा सा, आप थोड़ा जरा चल के आओ, थोड़ा चल के आओ। मेरे पाँव में, आप चल के आओ थोड़ा। आप बहुत अच्छे हो गए हो। आप गुलगुली किसी और की हो रही है, कोई पिट रहे हैं सब। फर्स्ट क्लास। आप ठीक। गुरुदेव, मैं कुछ खाती हूँ ना तो मुंह में इन्फेक्शन जो है मेरे कान तक पहुँचता है, ये बहुत खुजली ये होने सब लगता है। दूसरों के जो संकल्प लिए थे ना, वो सब गंदगी रुक गई थी, अभी निकली है सब गंदगी, अभी निकाली गई। अच्छा। इससे कष्ट हो रहा था आपको। अब इसीलिए कोई कष्ट नहीं। फर्स्ट क्लास करके देखो, बिल्कुल फर्स्ट क्लास। मैं दरबार में भी सोती हूँ, घर में सोती हूँ, खर खर आवाज आता, खर्राटे का सब बोलते और बाजू चलो, तो मेरा खर्राटा। गुरुदेव, खर्राटे वाली स्मृति की नष्ट की जाए। ओ शिव, सब काम खिला दे। बैलेंस। 5 बार ओम नमः शिवाय बोल दो, खर्राटे लेने वाला शरीर नष्ट करके सब काम खिला दे। बैलेंस। आँख खोल लो। गुरुदेव कुछ पूछना चाहती थी, मैं भूल ही जाती अब सब निकल गई, सब गंदगी सब चली गई तुम्हारे, सब निकल के नष्ट हो गई। मेरे पास 3 यंत्र है, 2 ही रखना है कि तीनों रखना है? एक हटा दे। प्रवाहित कर देना है। ठीक है, ठीक है गुरुदेव, मेरा ये घुटना उठना अच्छा अब कहाँ है? बैठो उठो, अच्छी हो गई, चला गया कष्ट। बैठो उठो, बैठो बैठो तो ये छट जाएगा सब। आप देखो बैठो उठो कितना बढ़िया हो गया। आप खड़ी हो,
एकदम बच्चों की तरह हो गई अब, है ना, एकदम बच्चों की तरह बन गई, इतने भारी शरीर में भी। मुझे एकदम पतला किया जाए, इधर ऐसे गांठ है, ये पेट में, ये मेरा पेट नहीं अच्छा, साफ नष्ट होता। हो जाएगा, चला जाएगा। संकल्प करते रहना, लेपन किया करो, एक दिन पेट पे, हाँ लेफन का, एक और दिन ले पेट जाएंगे, पे, करेंगे एक दिन गुरुदेव। सिर पे, ठीक है। और घड़ी लगाया करो सामने की कै बजे लगाया है, देख के 1 घंटा देख के लगाया करो। तुम क्या करती, लगाती हो और बेहोशी में हटा देती हो, 10 मिनट में हट जाता, आपको लगता है 1 घंटा लगा रहा है। गुरुदेव हमने दशांग कर लिया वो है। सब स्थिर है, वो सब स्थिर है, मैं तंत्र दीक्षा लेना चाहती हूँ। है। खुश रहो, सब अच्छा है। और करो तो साथ खुश रहो। एक बात और कहना चाहती है, मेरे आदमी है ना, ये डायबिटीज का सुई पेट में लेते रहते हैं इनको हमेशा। डांटा करो। अब आप ही इनको देखो, छोड़ाइए, पेट में लेते हैं। मैं बोला इनसे कहो कि 2 टेस्ट कराएं, एक सी पेप्टाइड और दूसरा इंसुलिन फास्टिंग और पीपी कराएं, इतना करा लें। और जो रिपोर्ट आए वो लेके डॉक्टर साहब की खोपड़ी में पटक दें जाके कि देखो हमें डायबिटीज़ नहीं है। ये काहे के लिए मेरे पेट में इंजेक्शन घुसवा रहे हो, ये दिखाओ। डायबिटीज़ उसी चेक होती है 2 रिपोर्ट से, ये डॉक्टर नहीं कराते, वो बदमाश हैं। इनसे कहो डॉक्टर साहब ये रिपोर्ट में देखो हमें डायबिटीज़ नहीं हो, रिपोर्ट आएगी यही कि ना डायबिटीज़ नहीं है, तो वो रिपोर्ट लेके डॉक्टर की खोपड़ी में पटक देना जाके कि काहे का इंजेक्शन घुस रहे हो हमारे पेट में, ये बताओ डॉक्टर साहब, जो हमें नहीं है डायबिटीज। ठीक है, खुश रहो। आते हैं वहाँ पे, कल खुश आते रहो हैं बेटा। गुरुदेव। जय जय राधा रमण हरि ओम, जय जय राधा रमण